all my students. I am Ashutosh Kumar Pathak. I am an English teacher dealing with you. I hope all of you are well and safe at home in this lockdown period. Today in this video class, I will teach class 6 English book lesson 2. Lesson 2 means The Little Friend. Friend. Ek nanha dost. First of all, we learn and know about all word meanings of this chapter. First of all, at first, H-E-R-D, heard. Heard means jhun. This word is pronounced as heard and its meaning is jhun. Then second word is D-E-N-S-E. This word is pronounced as dense. Dense means ghana ya saghan. Matlab pura ghana ya saghan. Ek saath mote roop mein dikhna. Then third word is S-M-A-S-H-I-N-G. This word is pronounced as smashing. A smashing means tod for dabana, kuchalna. It means a smashing. Then fourth word is C-R-E-A-T-U-R-E-S. This word is pronounced creatures. Creatures means jiv, jantu. जो सजीव हैं उनको क्रीचर्स कहा जाता है. देन फिफ्थ वर्ड इज टी आर ई ए डी एस ट्रेड्स. दिस वर्ड इज ट्रांसलेट ट्रेड्स. ट्रेड्स मीन्स कदम या चाल. देन सिक्स्थ वर्ड इज आर ओ ए एम आई एन जी रोमिंग. रोमिंग मीन्स भटकना या इधर उधर घूमना. सेवेंथ वर्ड इज डी ई ए एस टी. This word is pronounced beast. Beast means jungle animal. Then eighth word is C-U-R-L-Y. This word is pronounced curly. Curly means घुमावदार, घुमा हुआ, या उसको घुंघराला बोल सकते हैं. Then ninth word is T-I-N-Y. Tiny. Tiny means छोटा, नन्हा सा. Then tenth word is S-C-A-R-E-D. This word is pronounced as scared. Scared means डरा हुआ. And the next word is C-R-U-S-H-E-D. Crust. Crust means कुचला हुआ. Then next word is M-E-R-C-Y. This word is pronounced mercy. Mercy means दया या करुणा. Next word is A-M-U-S-U-D. A-M-U-S-U-D. Amused. This word is pronounced amused. Amused means खुश हुए. Next is C-H-U-C-K-L-E-D. Chuckled. Chuckled means dabi hansi hasna. 15th word is and last T-R-U-M-P-E-T-E-D. Trumpeted. Trumpeted means chingharna. हाथी का जो आवाज होता है, हाथी जो आवाज करते हैं उनको चिंघाड़ना बोलते हैं. This means चिंघाड़ना. और भी आप इस चैप्टर में और भी वर्ड हैं और भी आपको नोट्स में मिल जाएंगे. अब हम लोग चैप्टर की ओर चलते हैं. इस चैप्टर का नेम है द लिटिल फ्रेंड, एक नन्हा दोस्त. तो ये चैप्टर हम लोग पढ़ते हैं. बिफोर वी रीड, पढ़ने के पहले कुछ दिए हुए सबसे ऊपर वाले लाइन में बॉक्स में दिए हुए हैं. Should we neglect someone only because of his small size? हम लोग को किसी को छोटे आकार देख करके उसे उपेक्षा नहीं करनी चाहिए. No, we should not do as small things can also be useful and helpful. नहीं, हम लोगों को ये छोटे से लोग भी, छोटी वस्तुएं भी या छोटे जीव भी हमें मदद या हमारे काम आ सकते हैं.
Let's read the story and learn how a tiny snail helped some big elephants and saved their lives. अब चलिए इस कहानी को पढ़ते हैं कि कैसे एक नन्हा सा घोंघा एक बड़े हाथी का जीवन बचाया। Long long ago, there lived a herd of elephants in a dense forest. बहुत बहुत पहले एक घने जंगल में हाथियों का समूह रहता था। They moved about freely, smashing plants and trees and eating happily. वे लोग घूमते और पेड़ों को पौधों को कुचलते और उसे खुशी पूर्वक खाते। Whenever they moved on, small creatures ran here and there, hearing the heavy treads of the elephants. जब भी वे लोग घूमते तो छोटे छोटे जीव जो थे उनके कदम की आवाज से, उनके चाल की आवाज से लोग छोटे छोटे जीव इधर से उधर हो जाते थे। One day when they were roaming in the forest, one of the elephants stopped near a big tree. एक दिन वे लोग हाथी लोग जंगलों जंगल में इधर उधर घूम रहे थे, तभी एक हाथी एक पेड़ के पास एक बड़े पेड़ के पास रुका। He pulled down a branch of the tree and began to eat leaves and fruits from there. वह पेड़ के एक टहनी को गिरा दिया और उसके पत्ते और फल खाने लगा। Just then, तभी एक snail fell off a nearby bush and went running to the foot of the elephant. जस्ट देन तभी एक घोंघा स्नेल मींस होता है घोंघा घोंघा दुहकते हुए हाथी के पैर के पास चला गया। द बिग बीस्ट फेल्ट समथिंग रनिंग नियर हिज फुट और उस बड़े जंगली जानवर को यानी कि हाथी को कुछ महसूस हुआ कि मेरे पैर के पास कुछ लुढ़क रहा है कुछ सरक रहा है। He lifted his foot to see what it was. उसने अपने पैर उठाया और देखा कि यहाँ पर पैर के नीचे क्या था। It was a yellow and brown snail with a curly tail. यहाँ पर क्या था, एक पीला और भूरा कलर का एक घोंघा उसके पैर के नीचे था जो कि कर्ली सेल एक घूमे हुए सेल में शिप में बंद था। The elephant was going to put his foot again and the tiny creature was scared thinking that it might be crushed to pieces if the heavy foot comes down on it. अब हाथी उस पर दोबारा पैर रख नहीं जा रहा था कि क्रीचर्स जो छोटे जीव थे जो घोंघा था वो डर गया और सोचने लगा कि कहीं ये मेरे ऊपर पैर रख कर तो मुझे कुचल ना दे। So he begged to the elephant. इसलिए वो हाथी से प्रार्थना करने लगा, Please have mercy on me. कृपया मुझ पर दया करो। घोंघा जो है हाथी से बोला, पैर उस पर पैर रख नहीं जा रहा था हाथी, उससे पहले बोला घोंघा कि मुझ कृपया करके मुझ पर दया करो। Great elephant, kindly put down on your foot to one side and let me crawl away in safety. बोला कि महान हाथी तुम अपना पैर दूसरे साइड में रखो और मुझे यहाँ से जाने दो, सुरक्षित जाने दो। The elephant smiled and moved his big foot away. हाथी जो है हंसा और अपने बड़े पैर को हटा लिया। The snail thanked the big beast gratefully and said, उसने जो घोंघा था वो हाथी को बहुत कृतज्ञता से धन्यवाद दिया और कहा, I wish I may be able to help you one day. मेरी इच्छा है कि मैं भी तुम्हारे लिए एक दिन मदद करके काम में आऊं, तुम्हारे काम में आऊं। The elephant was amused
एंड फैन जो है ये बात सुन करके वो दबी हंसी हंसने लगा। वो इट चकल्ड एंड सेड, वह जो है दबी हुई हंसी हंसते हुए और बोला, यू आर टू लिटिल टू हेल्प ए बिग एनिमल लाइक मी, तुम तो बहुत छोटे हो मेरे जैसे बड़े जानवरों की मदद करने के लिए। हाउ कुड ए क्रिएचर लाइक यू इवर डू एनीथिंग फॉर मी, तुम जैसे छोटे जीव हमारे जैसे बड़े जीव के लिए कैसे मददगार हो सकता है। द स्मेल सेड नथिंग, घोंघा कुछ नहीं बोला। इट हाइड ए बिग बस अंटिल द एलिफेंट हैड ग्रोन, इट साइलेंटली स्लाइड अवे एज फास्ट एज इट कुड फियरिंग दैट द एलिफेंट कुड स्टेप ऑन हिम इन नेग्लिजेंस। इट हाइड इन ए बस अंटिल द एलिफेंट हैड ग्रोन बाय, वो घोंघा वहां से जितना जल्दी हो सकता था चला गया और एक झाड़ी में छिप गया। वो तब तक झाड़ी से नहीं निकला जब तक वहां से हाथी चले नहीं गए। आफ्टर सम वीक्स सम पीपल केम टू द वुड्स, कुछ हफ्ते बाद जंगल में कुछ लोग आए। दे वेयर एलिफेंट कैचर्स, वे लोग हाथी पकड़ने वाले थे। दे वुड कैच एलिफेंट्स फ्रॉम द फॉरेस्ट एंड सेट देम टू वर्क, वे लोग जंगलों से हाथी पकड़ते और उन्हें काम के लिए लगा देते। दे बिल्ट ए बिग इंक्लोजर ऑफ अ स्ट्रॉन्ग फेंस विथ ए वाइड एंट्रेंस, वे लोग एक गोला सा घेरा बनाते, बहुत मजबूत घेरा बनाते और उसका जो एंट्रेंस था, जो प्रवेश द्वार था, वो बड़ा रखते थे। देन दे बीट बिग ड्रम्स एंड मेड ए ग्रेट अप्रोच टू ड्राइव द एलिफेंट टू द इंक्लोजर, और वे ये जब बाड़ा बना लेते तो हाथी के पीछे बड़ा सा ड्रम बजाते और उसे उस घेरा के पास, बाड़े के पास ले आते और बंद कर देते। वंस द एलिफेंट वेयर इन साइड दे वुड क्लोज द इंक्लोजर इंट्रेंस, और वे जब एक बार हाथी उस बाड़े में चला जाता तो वे लोग इंट्रेंस गेट को बंद कर देते थे। After finishing their work, the people went out to surround the herd of elephants. But the elephants were weary and they had moved out. जब लोग जो लोग आए थे जंगल में वो अपना बाड़ा बना के, जब बाड़ा बनाने वाला काम जब पूरा हो गया, बाड़े जब बना लिए तो वे लोग जो है अब हाथियों के झुंड के पीछे जाने लगे, खोजने लगे। लेकिन हाथी भी होशियार होते हैं, उनको देख करके वहां से चले गए थे। हाउएवर किंग्स टू थ्री एलिफेंट्स दैट वेयर सेपरेटेड फ्रॉम द हर्ड रन हैफजर्डली व्हेन दे हियर्ड ऑफ द लाउड साउंड्स, किंतु उन झुंड में से तीन हाथी जो हैं वो झुंड से अलग हो गए थे और वे बेतरतीब ढंग से जब आवाज सुनने लगे, जब लोग वहां के जो एलिफेंट कैचर्स थे वो जब ड्रम बजाने लगे उनके आवाज से, वो तीनों हाथी बेतरतीब ढंग से अलग अलग हो गए। वेरी सून दे हैड इंटर्ड इनटू द बिग रिंग ऑफ फेंसिंग एंड द एंट्रेंस वाज क्लोज इमीडिएटली, और जल्दी ही वे तीनों हाथी उस इंक्लोजर यानी बाड़े में चले गए और इंट्रेंस गेट जो था जल्दी से बंद कर दिया गया। When the three elephants found the fence, they knew they were caught. जब तीनों हाथी अपने आप को एक बाड़े में पाया तो वे लोग समझ गए कि अब हम लोग पकड़े गए हैं। They trumpeted in rage and pushed against the fence. वे क्रोध में रोष में पूरा चिल्लाते जिंघाड़ते चिंघाड़ते और फेंस जो बाड़े लगे हुए थे उसको ढकेलते। बट इट वॉज टू स्ट्रॉन्ग टू ब्रेक डाउन इवन व्हेन द थ्री ऑफ देम पुश्ड टुगेदर, ये जो है ये बाड़ा इतना मजबूत था कि तीनों हाथ मिलकर भी ढकेल रहे थे फिर भी वो नहीं टूट रहा था। इट नीडेड ए होल हार्ट टू पुश इट डाउन, इसे पूरा
हाथी के झुंड को तोड़ने के लिए जरूरत था। द एलिफेंट्स बिलोड विथ एंगर बट दे कुड डू नथिंग। हाथी जो है बहुत जोर से गुस्से में चिल्लाया लेकिन वो कुछ कर नहीं सका। द स्नेक वॉज रेस्टिंग अंडर ए बस नियर बाय। और पास में ही घोंघा एक झाड़ी के अंदर आराम कर रहा था। When it heard the bellowing of the elephants, जब वह हाथियों के चिल्लाने की आवाज सुना, it crawled out of its hiding place and glided up to the top of the fence। और वह अपने झाड़ी से छुपे हुए जगह से बाहर निकल के आया और उस बाड़े के सबसे ऊपर टॉप पर जाके बैठ गया। On the other side stood the elephant that had once let the snake crawl away to safety। और दूसरे तरफ खड़ा होकर उसने देखा वो जो हाथी है वो हाथी घोंघे को एक बार सुरक्षित बचाया था, जाने दिया था। तो फ्रेंड व्हाई डू यू बिलो सो लाउडली, आस्क्ड द स्नेल। स्नेल ने पूछा उसे कि दोस्त तुम इतने जोर से चिल्ला क्यों रहे हो। बिकॉज वी आर कॉट इन दिस इंक्लोजर सेड द एलिफेंट सल्कली। एलिफेंट ने हाथी ने उदासीनता से जवाब देते हुए बोला कि क्योंकि हम लोग पकड़े गए हैं इस बारे में। कैन आई हेल्प यू, आस्क्ड द स्नेल। घोंघे ने कहा, घोंघे ने पूछा कि क्या मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। द एलिफेंट सेड बट यू कैन नॉट ब्रेक डाउन दिस फेंस। हाथी ने कहा लेकिन तुम तो इस बाड़े को तोड़ नहीं सकते हो। नाइदर यू कैन ओपन द गेट, और ना ही तुम गेट खोल सकते हो। देन हाउ कैन यू हेल्प अस, तब तुम मेरे हमलों की मदद कैसे करोगे। कैन योर फ्रेंड्स हेल्प यू, आस्क अस नेम। अब घोंघे ने कहा कि हो सकता है तुम्हारे दोस्त मदद करें। यस इफ दे वेयर हेयर सेड द एलिफेंट। हाथी ने कहा यदि यहाँ वो रहते तो मदद हो जाता। द हर्ड वुड इजली नॉक डाउन दिस फेंस। और ये पशु का समूह हाथियों का झुंड जो है इसे आसानी से इस बाड़े को तोड़ सकता था। बट दे डू नॉट नो वेयर वी आर, लेकिन वो नहीं जानते कि हम लोग कहाँ हैं। वो तीनों हाथी ने जवाब दिया कि वे जो हाथियों की जो झुंड है वो नहीं जानते कि हम लोग कहाँ हैं। बिफोर दे कम वांडरिंग बाय दिस वे अगेन वी वुड बी टेकन अवे। उनके आने के पहले भटकते हुए अगर दोबारा यहाँ आए भी तो हम लोग यहाँ से चले जाएंगे, हम लोग यहाँ से लेकर चला जाएगा। प्लीज टेल मी वेयर टू फाइंड योर फ्रेंड्स। मुझे बताओ तुम्हारे दोस्त कहाँ मिलेंगे। आई शैल कैरी योर मैसेज टू देम। मैं उन लोगों को तुम्हारा संदेश दे दूंगा। आई शैल आस्क देम टू कम हियर इन टाइम, द स्नेल से। मैं घोंघे ने कहा कि मैं उनको संदेश देकर उन्हें बता दूंगा कि तुम्हारे दोस्त यहाँ फंसे हुए हैं। आई शैल आस्क देम टू कम हियर इन टाइम, और उनको कहूंगा कि इस समय पर यहाँ पर पहुंच जाए। द एलिफेंट स्टार्ट एट द येलो एंड ब्राउन स्नेल इन सरप्राइज। और हाथियों ने उस आश्चर्य भरे उस ब्राउन और येलो स्नेल को देखा और कहा बट यू आर सच ए स्लो कोच दैट इट वुड टेक यू वीक्स टू क्रॉल टू माई फ्रेंड्स। लेकिन तुम तो एक स्लो कोच हो। स्लो कोच कहा जाता है जो धीरे धीरे काम करता है, जो धीरे धीरे चलता है। और तुम तो मेरे दोस्त को संदेश देने में बहुत टाइम ले लोगे। लेकिन घोंघे ने कहा सेड द सेम स्नेल आई विल ट्राई, मैं कोशिश करूंगा। ठीक है, तो आज मैंने बताया कि घोंघे ने कहा कि मैं तुम्हारा काम कर दूंगा, मैं उन लोगों का संदेश दे दूंगा। ठीक, आज हम लोग इतना ही तक पढ़ेंगे।
अगले क्लास में सेकेंड पार्ट में स्टडी पूरी हो जाएगी। तब तक के लिए आज के लिए इतना ही। थैंक यू, दैट्स ऑल।